पहले हर जर्नी का बजट ब्लॉकबस्टर की फिल्म के वीएफएक्स की तरह उड़ रहा था। अब वही सिस्टम काफी कम बजट में काम कर रहा है और सिर्फ कॉस्ट नहीं, इलेक्ट्रिक ट्रेन्स का मतलब है बेहतर एफिशिएंसी, बेहतर एक्सीलरेशन, हाई एवरेज स्पीड और एक क्लीन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। मतलब ये सिर्फ इंजन रिप्लेसमेंट नहीं है, ये पूरे कैरेक्टर का ट्रांसफॉर्मेशन स्टोरी है। और पिक्चर का असली ट्विस्ट अभी बाकी है। रेलवे सिर्फ इलेक्ट्रिक नहीं हो रही है, सोलर भी यूज कर रही है। 2014 में इंडियन रेलवे की सोलर पावर कैपेसिटी थी सिर्फ 3.68 मेगावाट और आज 898 मेगावाट। भाई साहब 244 टाइम्स की ग्रोथ। और ये क्लीन एनर्जी अब 2626 रेलवे स्टेशन तक इंस्टॉल हो चुकी है। सोचो, वो स्टेशन जहां पहले चाय और डीजल की स्मेल हवा में घुली होती थी, आज वही प्लेटफॉर्म सूरज की रोशनी यानी सोलर पावर से फ्यूचर की कहानी लिख रहे हैं।